रसूलुल्लाह की सुन्नत पे अमल करना होगा जियात का ऐलान करना होगा हम कमजोर नहीं है अभी यहाँ बातें हो रही थी कि पाकिस्तान मैषित के लिहाज से कमजोर है हम और मामला से कमजोर है नहीं है कमजोर ईमानियात कमजोर है तीन सौ तेरह होकर वक्के सुपर पावर से रसूलुल्लाह ने टकराए हैं और साहबा किराम ने साथ दिया है और फिर उन हजार को निस्त नाबूद किया है हमने अपने इस्लाम और रसूल सल्लाम की तालीमत से हमने क्या सीखा है यही सीखा है कि हम डर के मारे कि पाकिस्तान को कुछ ना हो जाए पाकिस्तान अगर कोई जुमला सख्त बोल देगा तो मुश्किल हो जाएगा यह बोल देगा कि हमारे में पहुंच रहे हैं तो मुश्किल हो तो होगा तो याद रखिएगा मुश्किल नहीं है ये बल्कि प्यारे सलाम के दीन पर अमल करते हुए आपको इतजाज करना है तो आए हम भी आपके साथ इतजाज करेंगे सीने हमारे हाजिर हैं असला आपके पास है मिजाइल आपके पास है सीने हमारे पास है आए ऐलान करें आज से कि हम पाकिस्तान से पैदल चलकर फलस्तीन जा रहे हैं हम फलस्तीन जाकर हम अपने मजलूम मुसलमानों की मदद करेंगे उनके साथ ताऊन करेंगे अपना सीना पेश करेंगे अपनी जाने पेश करेंगे और इन उस यूरोप के नाजायज इसराइल को घुटने टेकने पर मुसलमान तलवारों के जरिए ही मजबूर कर सकते हैं इसके अलावा इन करादादों से और अकवाम मुतहद से भीख मांग के यूरोपीय यूनियन से भीख मांग मांग के फलस्तीनियों को हम आजादी नहीं दे सकते हैं हम कुरान हाथ में लेके रसूलुल्लाह की तलवार को हाथ में लेकर और आवाज ये बुलंद कर दे कि मोहम्मद बिन कासिम के हम मानने वाले हैं उनके सिपाही है हम सलाउद्दीन अयूबी के सिपाही है हम सहाबा के सिपाही है हमारे मुसलमानों पर जो तशद किया जा रहा है हम आ रहे हैं समाल सकते हो तो संभालो हार हाव कुवत हर कुवत को हम पस्त कर सकते हैं अपने ईमानी जज्बा से अपने ईमानी मामला से रसूलुल्लाह की तालीमा से और वो यही है कि आज का हम इजहार करें आज हम जो फर्ज है की इबादत है जैसे नमाज फर्ज है जैसे रोजा फर्ज है जैसे जक़त फर्ज है जैसे हज फर्ज है हज फर्ज है इसी अंदाज में जिहाद भी फर्ज है और जिहाद फिर कब फर्ज होगा फिर द का ऐलान कब होगा तब होगा जब पाकिस्तान पे हमला होगा जब पाकिस्तान तबाह हो जाएगा फिर भी तुम से...